نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم وقال عز وجل كما ورد في سورة الشورى ليس كمثله شيء وقال عز وجل كما ورد في سورة الكهف ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله وقال تبارك وتعالى كما ورد نفس السورة ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نعوذ بك من الشك والشرك اللهم ربنا لا تجعلنا من المشركين آمين يا رب العالمين گزشتہ نشست میں آپ کو یاد ہوگا کہ شرک فی الذات کا مضمون مکمل ہو گیا تھا اور پھر ہم نے کچھ ابتدائی گفتگو کی تھی شرک فی الصفات کے بارے میں یاد ہوگا کہ میں نے یہ عرض کیا تھا کہ یہ شرک فی صفات کا مسئلہ ایسا ہے کہ اس میں اس بنیاد پر اور اس وجہ سے کہ صفات کے لیے جو الفاظ مستعمل ہیں ہماری زبان میں وہ مشترک ہیں جب اللہ کے لیے وہ صفت استعمال ہوتی ہے تو وہی لفظ جو ہے وہ مخلوق کے لیے بھی استعمال ہو جاتا ہے اللہ کے پاس علم ہے وہ عالم ہے علیم ہے انسان بھی علیم ہے عالم ہے بلکہ علامہ بھی ہے تو گویا کہ لفظ مشترک ہے ہم بھی زندہ ہیں اللہ بھی زندہ ہے اللہ کی صفت بھی حیات ہے ہماری صفت بھی حیات ہے لیکن زمین و آسمان کا فرق ہے ہماری حیات اس کے ساتھ نیند ہے اونگ ہے اسے خوراک کی ضرورت ہے اس کے ساتھ بول و براز کے معاملات ہیں معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ اللہ تعالیٰ کی حیات ان تمام چیزوں سے مبرہ ہے منزہ ہے اعلیٰ ہے عرفہ ہے تو حیات کا ایک لفظ تو مشترک ہو گیا لیکن حیات کا لفظ جب اللہ کے لیے استعمال ہوگا الحی القیوم جیسے کہ ابھی میں نے آیت الکرسی کی تلاوت کی ہے تو جیسے کہ قرآن مجید میں شرک فی الذات کے ضمن میں جامع ترین اور عظیم ترین سورت ہے سورة الاخلاص قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اسی طرح شرک فی الصفات کے ضمن میں جامع ترین آیت جو ہے وہ آیت الکرسی ہے اسی لیے حضور نے اسے قرار دیا ہے کہ تمام آیات قرآنیہ کی سردار ہے اس میں فرمایا الحی اللہ الحی ہے زندہ ہے تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اصل میں تین چیزیں ہیں کہ جو اگر پیش نظر رہیں تو لفظی اشتراک سے مغالطہ نہیں ہوگا اور انسان شرک فی الصفات سے بچ جائے گا وہ تین چیزیں کیا ہیں اللہ کی ذات اپنا وجود اس کا ذاتی ہے کسی اور نے اس کو عطا نہیں کیا ہے اسی طرح اس کی صفات بھی ذاتی ہے کسی اور کی عطا کردہ نہیں ہے مخلوقات ما سوى اللہ جو بھی ہے ان کا وجود بھی عطائی ہے اللہ نے عطا کیا تو وجود حاصل ہوا اور صفات بھی ساری عطائی ہیں اللہ نے عطا کی ہے تو انہیں حاصل ہوئی ہے ان کی ذاتی نہیں ہے اللہ کا وجود بھی قدیم ہے صفات بھی قدیم ہے ہمیشہ سے ہے ما سوى اللہ مخلوقات ان کا وجود بھی حادث اور صفات بھی حادث اللہ کا وجود بھی
लामुतनाही, मुतलक, एब्सोल्यूट, कोई इंतहा नहीं, लामहदूद। इसी तरह उसकी सिफात भी लामहदूद, मुतलक, एब्सोल्यूट। मासिवल्लाह कोई भी हो, कसे पाशद जुमला मखलूकात, उनका जो वजूद है वो भी महदूद है, लिमिटेड है, और इसी तरीके से सिफात भी महदूद है। तो ये अगर तीन चीजें तीन चीजों के मुकाबले में जहन में रहे तो इंसान सिर्फ सिफात से बच भी जाता है। और फिर इसी के हवाले से बहुत से जो मुहिम मसाइल हैं, बहुत अहम मसाइल, वो भी हल होते चले जाते हैं। आमतौर पर अल्लाह ताला की वैसे तो सिफात आपको मालूम है, तमाम सिफाती नाम 99 है, सिफात से ही है, लेकिन यह है कि उनमें से 6 को माना गया है कि यह बड़ी बुनियादी सिफात है। नंबर 1 वजूद, अल्लाह का वजूद है, हमारा भी है, कायनात का भी है, वही इश्तराक के लफ्जी आप नोट करेंगे। फिर वजूद, उसके बाद नंबर 2 सिफत हयात, नंबर 3 इल्म, नंबर 4 कुदरत, नंबर 5 इरादा या मशीयत, नंबर 6 कलाम। ये अल्लाह ताला की 6 बुनियादी सिफात हैं। बाकी सारी सिफात जो है वो इन्हीं की कॉरोलरीज है, फरोह है। जैसे अल्लाह अलीम है, समी है, बसीर है, खबीर है, अब ये सारी क्या है, उसी अलीम ही की दरहकीकत कैफियात है, सुनने वाला, जानने वाला, देखने वाला और बाखबर, तो ये सब अलीम के अंदर आ गया। इसी तरीके से वो कदीर है, कादिर है, वही राफे है, वही खाफिज है, वही बासित है, वही है दर हकीकत मोही, जिंदा करने वाला, वही है मुमीत, मौत तारी करने वाला। इस एतबार से तमाम जो उसकी कुदरत के मुख्तलिफ पहलू है वो आपको रस्मा में नजर आ जाएंगे। तो ये जो 6 सिफात है अल्लाह ताला की के जो बुनियादी है, अब इनके हवाले से हमने एक मसला किसी कदर हल कर लिया था। ये इल्म गैब का मसला जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए या किसी और वलीउल्लाह के लिए या किसी और नबी के लिए या मलाइका के लिए, तो पहली बात तो ये है कि इन तीन तहदीदात के अंदर अंदर, चुनांचे मैंने आपको बताया था कि बरेलवी मकतबे फिक्र के अब तो खैर बहुत बड़े आलिम है वो अपने इलाके में मंटगुमरी में, जो अब साहिवाल कहलाता है, मैं ये बात कर रहा हूं आज से कोई 40 साल पहले की कि मैंने उनसे गुफ्तगू की थी, तो उन्होंने कहा कि हुजूर के इल्म के बारे में हम तीन बातें मानते हैं। अपनी उन्होंने किताबें लाके हवाले दिए कि देखिए लिखा हुआ यहां पर, ये सारी चीजें मैं सिर्फ आपसे कह नहीं रहा बल्कि हमारे यहां जो मुस्तनद अकाइद है उनमें लिखा हुआ है। हुजूर का इल्म जाती नहीं है, अकाई है। हुजूर का इल्म कदीम नहीं है, हादिस है। हुजूर का इल्म कुल नहीं है, तमाम नहीं है, गैर महदूद नहीं है, महदूद है। मैंने कहा अगर आप ये तीन बातें मानते हैं तो मेरा झगड़ा तो आपसे खत्म हो गया, बाकी एक लफ्जी बहस बाकी रह जाती है। गैब की एक डेफिनेशन ये कर ली गई है कि गैब का इल्म वो है जो अस खुद हासिल हो जाए, तो अस खुद तो किसी मखलूक को कोई इल्म हासिल नहीं होता। फरिश्तों का कौल कुरान मजीद में मौजूद है, मैं पिछली मरतबा आपको सुना भी चुका हूं, जब उनसे कहा गया कि अच्छा आप नाम बताओ जो आदम ने बताए हैं, तुम बताओ, उन्होंने क्या कहा, सुभाना का ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना, तू पाक है और हमें तो कोई इल्म हासिल नहीं है सिवाय उसके जो तूने हमें सिखाया है। जाहिर बात है कि हमारा इल्म कुल का कुल अताई है, तेरा अता करता है। अभी आयतुल कुर्सी की जो मैंने तिलावत की, अब उसमें देखिए कि मखलूकात का इल्म और अल्लाह के इल्म को मुकाबले में लाए हैं। कुरान मजीद फलसफियाना इस्तलाहात और इल्म कलाम की इस्तलाहात में बात नहीं करता, बात अपनी कर देता है वहां से, लेकिन सादा अल्फाज में फरमायालमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फहुम, अल्लाह ताला तो जानता है जो भी कुछ तमाम मखलूकात के सामने है और जो कुछ उनके पीछे है, जो उनके लिए गैब है वो भी जानता है, जो उनके लिए हाजिर और शाहद है वो भी जानता है। वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा, लेकिन जुमला मखलूकात अल्लाह ताला के इल्म में से किसी भी शय का इहाता नहीं कर सकती सिवाय उसके जो अल्लाह खुद चाहे। ये है दर हकीकत वो बारीक फर्क। अगर ये सामने रहे तो जाहिर बात है कि ये तो अपनी एक मोटी सी बात है कि अगर इल्म में और हुजूर के इल्म में कोई फर्क ना हो तो फिर नबूवत के मानी दारत, नबूवत के बारे क्या हुए फिर।
यकीनन हुजूर को गैब का इल्म दिया गया, वही माना कि आने वाली खबरें हुजूर ने दी है। ये तमाम जो अहादीस की किताबों में किताबुल मलाहिम और किताबुल फितन ये सारी पढ़िए, ये खबरें दे रहे हैं हुजूर आने वाले दौर की, मुस्तकबिल की खबरें। मुस्तकबिल गैब होता है, मुस्तकबिल जो है वो शहादा में तो नहीं है, हाजिर में तो नहीं है, गैब है। और जाहिर बात है कि हुजूर ने फरिश्तों को देखा, हुजूर ने जन्नत को देखा, हुजूर ने दोजख को देखा, ये सारी चीजें हमारे लिए गैब हैं। तो ला युज़हिरु अला गैबिही इल्ला मन इर्तज़ा मिन रसूलिन, अल्लाह ताला अपने गैब पर मुतला नहीं फरमाता सिवाय अपने रसूलों में से जिसको चाहे, जिसको चाहे। जितना इल्म जो है गैब का अता करते, ये अल्लाह ताला का इख्तियार मुतलक है, लेकिन जाहिर बात है कि अपने इख्तियार से तो किसी भी मखलूक के पास कोई एक शम्मा बराबर भी इल्म नहीं है। जो भी इल्म है वो अल्लाह ताला का अता करता है। अच्छा, इसी में आगे चलिए, एक मसला हमारे यहां वहदतुल वजूद वहदतुल शहूद का है। अगरचे ये मसला खालिस फलसफियाना है, इसे दीन का और अकायद का मसला नहीं समझना चाहिए, लेकिन यह है कि वजूद जो है मुश्तरक है, अल्लाह का वजूद है, हमारा भी वजूद है। तो जिस तरीके से हम इल्म के मुकाबले में कहेंगे कि अल्लाह के इल्म के मुकाबले में मखलूक का इल्म ना होने के बराबर है, महदूद है, अताई है, उसका दिया हुआ है, हादिस है, तो ना होने के बराबर। चुनाचे आप में से बहुत से हजरात को याद होगी दुआ इस्तिखारा, जिसके बारे में आता है सहाबा इकराम बताते हैं कि हमें इस तरह हुजूर ने ये दुआ तलकीन फरमाई और याद कराई जैसे कि कुरान मजीद हमें पढ़ाया और याद कराया। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तखीरो का बे इल्म का वस्तकदरो का बे कुदरते का वसलो का बिन फजल कल अजीम फइन्ना का तकदरो वला अकदरो व तालमो वला आलमो वलता अल्लामुल गयूब। अल्लाह तुझे कुदरत हासिल है, मुझे कोई कुदरत हासिल नहीं, तुझे इल्म हासिल है, मुझे कोई इल्म हासिल नहीं। जाहिर बात है कि इसके ये मानी तो नहीं है कि कोई इल्म हासिल नहीं, नफी मुतलक कैसे हो जाएगी। आखिर हुजूर को बहुत सा इल्म हासिल था, हमें भी कुछ ना कुछ इल्म हासिल होता है। तो ला इल्म लना, और यहां जो फरमाया फइन्नका तक़दिरु वला अक़दिरु वला तालमु वला आलमु, वो तालमु वला आलमु, तू जानता मैं नहीं जानता, वो इस एतबार से कि हमारा इल्म अल्लाह के इल्म के मुकाबले में न होने के बराबर। जिसके बारे में एक हदीस में यह तशवीर दी गई है कि तुम अपने इल्म का और अल्लाह ताला के इल्म से तकाबुल करना चाहो तो यूं समझो कि समंदर के किनारे खड़े होकर एक उंगली पानी में डबोकर निकाल लो तो जितना पानी तुम्हारी उंगली पे लगकर आ जाएगा, इस पानी को जो तनासुब है समंदर के पानी के साथ, वो तनासुब भी तुम्हारे इल्म को हासिल नहीं अल्लाह के इल्म के साथ। ये है जमीन और आसमान का फर्क है। तो गोया के हमारा वजूद अल्लाह ताला के वजूद के मुकाबले में गोया वहमी है, ख्याली है, हकीकी नहीं है, वाकई नहीं है। ये वहदतुल वजूद जो है कि ला माबूदा इल्लल्लाह, ला मकसूदा इल्लल्लाह, ला मतलूबा इल्लल्लाह, ला महबूबा इल्लल्लाह। अब इसमें एक ऊपर दर्जा और है, ला मौजूदा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई मौजूद नहीं, यानी वजूद हकीकी सिर्फ अल्लाह का है। बाकी जो हमें वजूद नजर आ रहा है, नजर तो आ रहा है नहीं, इसकी कोई हकीकत नहीं है, ये शराब है। जैसे पानी नजर आता है उसे आप देखते हैं, पानी पानी तो वह नहीं है, शराब है वो तो। लिहाजा उसके लिए जो शेर कहे गए, कुल्लो माफिल कौन वहमुन और ख्याल और वकूसुन फिल मराया और जिलाल, इस कायनात में जो कुछ है या तो वहम है हमारा या ख्याल है हमारा, और या ये कि जैसे शीशों में आईनों के अंदर अक्स नजर आते हैं, आपका आप आईने के सामने खड़े हैं और उधर भी नजर आ रहे हैं आप, आपका कोई वजूद आईने के पीछे नहीं है, नजर तो आ रहे हैं कि नहीं, वहां अगरचे आप देख रहे हैं लेकिन आपका वजूद कोई नहीं है। तो जैसे कि आईने के अंदर तस्वीरें बन जाती हैं और अक्स नजर आता है, या ये कि दरख्त का साया जो है जमीन पर पड़ रहा है जिलाल जिल, तो इससे ज्यादा हकीकत इस कायदात की नहीं है। अब ये इसमें दो हमारे जो बहुत बड़े बड़े बुजुर्ग हैं जिनका इख्तलाफ है, वहदतुल वजूद शेख इब्न अरबी और वहदतुल शहूद शेख अहमद सरहंदी। मामला चूंकि बहुत बारीक है, मैं उसकी तफासिल में नहीं जाऊंगा, मैंने इस पर अपना मौकिफ जो है बहुत तफसील से सूरह हदीद का जब दस पिछली मरतबा मैंने दिया था तो उसमें तफसील से बयान कर दिया है, अब इतना मौका नहीं है। लेकिन देखिए शेख अहमद सरहंदी रहमतुल्लाह अलैह एक मिसाल देते हैं, हालांकि वो वहदतुल शहूद के कायल है, वहदतुल वजूद के कायल नहीं है,
वहादत वजूद की तो सबसे शदीद नफी उन्होंने की है, और वहादत वजूद ही के जवाब में उन्होंने वहादत शहूद का फलसफा जो है वो पेश फरमाया है। लेकिन मिसाल उनकी क्या है कि अगर आप कोई एक लकड़ी लेकर और उसके एक सिरे के ऊपर कपड़ा बांध दें और उसमें तेल डाल दें, मिट्टी का तेल, और फिर आग लगा दें, तो मशाल आपके पास आ गई। ये मशाल जो है तेजी के साथ दायरे में हरकत दीजिए तो आपको एक आदशी दायरा नजर आएगा, यू विल सी इट, एक सर्कल है आग का, क्योंकि आप तेजी के साथ हरकत दे रहे हैं उसको मशाल को, तो आपको वो जो एक मशाल जो है वो आपको एक दायरे की शक्ल में नजर आएगी, नजर आ रही है लेकिन आपको मालूम है कि दायरा मौजूद नहीं है। हर चंद कहें कि है नहीं है, नजर आ रहा है नहीं। मगरबी फिलासफा में से ब्रेडले ने इस पर जो किताब लिखी थी अपीयरेंस एंड रियलिटी, ये अपीयरेंस जो कुछ हमें नजर आ रहा है कायनात के अंदर ये रियल नहीं है, रियलिटी समथिंग और, वो कुछ और शय है। तो इस हवाले से ये जो वजूद का मामला है कि हम अपने वजूद को अल्लाह पर कयास नहीं कर सकते और अल्लाह के वजूद को अपने वजूद पर कयास नहीं कर सकते, ये दोनों जो है मुतमाइज हैं, मुतगायर हैं, और अल्लाह के वजूद के मुकाबले में हमारा वजूद न होने के बराबर है। अलबत्ता इस वहादत शहूद या वहादत वजूद की जो आमियाना तशरीह की जाती है अमूमी सतह पर आम लोगों के अंदर, वहां यकीनन खतरे पैदा हो जाते हैं और वहां पैंथीइज्म के साथ, हमाउस के साथ उसकी एक मुशाबहत पैदा हो जाती है। यही वजह है कि हमारे बहुत से अइमा ने, इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी शिद्दत के साथ जो है मुखालफत की है और नफी की है वहादत वजूद की, और उसी अंदाज में जो है शेख अहमद सरहंदी ने वहादत वजूद की नफी की है, इसलिए कि वहदत वजूद की ताबीर जो है बारीक होकर पैंथीइज्म के साथ जाकर मिल जाती है हमाउस के साथ। इस हवाले को यूं समझना चाहिए कि दर हकीकत में जमीन और आसमान का फर्क यूं है, पैंथीइज्म में कायनात को हकीकी मानते हैं, अल्लाह इस कायनात में गुम हो गया है, अल्लाह ने यह शक्ल इख्तियार कर ली, अब अल्लाह का वजूद अलहदा नहीं है, अल्लाह इस कायनात में गुम हो गया, हल हो गया, जैसे नमक पानी में हल हो गया, कहां नमक आपको नजर आएगा, या चीनी थी पानी में हल हो गई, तो ये जो है ये कैफियत है कि अब वजूद हकीकी कायनात का और अल्लाह का वजूद गुम। जबकि इन हजरात का कहना ये है, चाहे वो शेख इब्न अरबी हो और चाहे शेख अहमद सरहंदी हो, कि कायनात का वजूद है ही नहीं, नजर आता है। अगर शेख अहमद सरहंदी के अल्फाज ये है, ई असुनाते बारी तालाश्त, ये अल्लाह ताला की कारीगरी है, ये मादूम रा मौजूद मी नुमायंद, के मादूम जो शय है उसको वो मौजूद की शक्ल में दिखा रहे हैं, हकीकत इस कायनात की कोई नहीं है। बस मैं इस पर इससे ज्यादा आगे नहीं बढ़ना चाहता, लेकिन ये मसला बहुत बारीक बहुत टेढ़ा है, लेकिन मैंने सिर्फ इसलिए जिक्र कर दिया कि हमारे यहां इस चीज में फर्क को न जानने की वजह से बहुत से हजरात को, हमारे बहुत से जो बुजुर्ग हैं असनाफ, उनसे सूए जंग हो गया है। नोट ये करना चाहिए, पैंथीइज्म और है, पैंथीइज्म हमाउस, कि अल्लाह ही ने इस कायनात की शक्ल इख्तियार कर ली है, कायनात हकीकी है, अल्लाह का वजूद उसमें गायब हो गया है। लेकिन वादतुल वजूद के अंदर हकीकत ये नहीं है, इसमें जमीन और आसमान का फर्क है, वजूद हकीकी सिर्फ अल्लाह का है, बाकी जो नजर आ रहा है ये गैर हकीकी है, एक बारी है, इसकी जो है आर्बिट्रेरी किस्म की एग्जिस्टेंस है, इसकी कोई हकीकत नहीं है, ये है उनका। अब कोई इसको माने या न माने, इख्तलाफ करे, इख्तलाफ करने का हक है। एक मरतबा मौलाना दाऊद गजनवी रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत उम्दगी के साथ तकरीर की थी उसी साहिवाल की मस्जिद में, उन्होंने कहा था कि हमारे बाद नौजवान जो है बड़ी बेअदबी के साथ नाम ले लेते हैं बाद बुजुर्गों के, तो ये ठीक नहीं है, हम इख्तलाफ करें, लेकिन इख्तलाफ उस तौर से करें जैसे हजरत शेख अहमद सरहंदी रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत शेख इब्ने अरबी रहमतुल्लाह अलैह से किया। कोई अहले हदीस इब्ने अरबी के साथ ये अल्फाज इस्तेमाल नहीं कर सकता, हजरत शेख इब्ने अरबी रहमतुल्लाह अलैह, लेकिन मैंने ये अल्फाज अपने कानों से सुने और मस्जिद जामे मस्जिद थी मंडगुमरी की, उसमें उन्होंने वास कहते हुए अल्फाज कहे, उन्होंने हजरत शेख इब्ने अरबी से, और फिर उन्होंने कोट किया कि शेख अहमद सरहंदी ये लिखते हैं के मन जुल्ला बरदार खाने ईशानम, मैं तो शेख इब्ने अरबी के दस्तरखान के झूठे टुकड़े खाने वालों में से हूं। जरा अंदाजा कीजिए अपने इज्ज का, मन जुल्ला बरदार खाने ईशानम लाकिन चेकुनम, मामला सिफाते बारी ताला, लेकिन मैं क्या करूं, मुझे शेख इब्ने अरबी से इख्तलाफ करना पड़ रहा है,
इसलिए कि यह मामला सिफात बारी तआला से मुताल्लिक है, लिहाजा उनकी राय से मैं इख्तलाफ कर रहा हूं, लेकिन उनकी शान में सूए अदब से नहीं। इख्तलाफ भी होगा तो अदब के साथ होगा। बस ये मैं चाहता हूं कि इख्तलाफ कितना भी हो, लेकिन यह है कि इन बुजुर्गों से, इसलिए कि हमारे यहां तकरीबन तमाम सूफिया वादतुल वजूद के कायल हैं। शाह वलीउल्लाह देहलवी बहुत बड़े मुहद्दिस, और उनका कहना यह है कि इन दोनों के माबैन वादतुल वजूद और वादतुल शऊर के दरमियान बारीक सा ताबीर का फर्क है। चुनांचे उन्होंने एक तीसरी इस्तिलाह ईजाद की, तौहीद वजूदी, वजूद में तौहीद। ये दर हकीकत मैंने फिर अर्ज कर रहा हूं तीसरी मरतबा, बारीक मसला है, मसला फलसफे का है, ये दीन का नहीं है। लेकिन चूंकि बहरहाल हमारे बुजुर्गों ने इससे वैसे की है, तो हमें जो है हुस्न जन कायम रखना चाहिए इख्तलाफ को बाकी रखते हुए। अब आगे चलिए तीसरा मसला जो इस शिर्क फिस सिफात के हवाले से हल होता है वो क्या है। जैसे कि अभी तक हमने सिफात की बात की है, इंसानों की सिफात, फरिश्तों की सिफात, मलाइका की सिफात, अंबिया औलिया अल्लाह की सिफात, लेकिन एक सिफात वो है जिन्हें हम पढ़ते हैं साइंस में प्रॉपर्टीज ऑफ द मैटर, फला चीज की ये खासियत है, फला चीज में ये सिफत है, फला चीज के अंदर ये तासीर है, फला चीज में ये पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते, सारी केमिस्ट्री फिजिक्स वगैरह इसी पर चलती है ना। तो हमारे जहन में जदीद जो साइंस है उसने ये बात बिठा दी है कि प्रॉपर्टीज ऑफ द मैटर आर परमानेंट, वो उससे जुदा नहीं हो सकती। जबकि असल तौहीद फिस सिफात का तकाजा क्या होगा, ये प्रॉपर्टीज, ये तासीरात, ये सिफात, ये खवास अल्लाह ने अता किए हैं, जाती नहीं है। और जब तक चाहेगा अल्लाह ये सिफात जाहिर होगी, जब नहीं चाहेगा सिफत जाहिर नहीं होगी। ये है दर हकीकत ये तौहीद फिस सिफात का तकाजा कि मेटीरियलिज्म जो है एक फलसफे की हैसियत से, एक एटीट्यूड ऑफ माइंड की हैसियत से, मेटीरियलिज्म से इंसान जो है निजात हासिल करे। अब मिसाल के तौर पर उसका कितना बड़ा जो है हमारे बड़े बड़े जो है शख्सियतें उसका शिकार हो गई, सर सैयद अहमद खान शिकार हुए, जिन्होंने के मौजजात का इंकार कर दिया। कैसे हो सकता है, पानी की ये प्रॉपर्टी है, वाटर कीप्स इट्स सरफेस, पानी अपनी सतह बरकरार रखता है, कैसे हो सकता है कि एक आशा पड़े पानी के ऊपर समंदर पर समंदर फट जाए, अनहोनी बात है, नहीं हो सकती। ये सर सैयद अहमद खान का मौकिफ है, उन्होंने कहा ये हवाओं का मामला था, एक दफा बड़ी तेज हवा चली वो समंदर को एक तरफ ले गई, फिर बाद में वो हवा बंद हो गई समंदर वापस आ गया। लेकिन कुरान मजीद ये कहता है फन फनक अल बहर फकान कुल्लु फिरकिन का तौबिल अजीम, समंदर फट गया और उसका हर हिस्सा जो है चट्टान के मानिंद खड़ा हो गया। अल्फाज ये हैं, लेकिन क्या है जहन के ऊपर वो न्यूटोनियन दौर जो था, न्यूटोनियन फिजिक्स, प्रॉपर्टीज ऑफ द मैटर, लॉज ऑफ नेचर, लॉज ऑफ मोशन, ये तो बिल्कुल अटल है, वही से ज्यादा मजबूत है, इनमें किसी कमी बेशी का इम्कान नहीं। आग की सिफत है, आग की प्रॉपर्टी है, वो जला देती है। कैसे मुमकिन है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया हो और वो जले ना हो, नहीं हो सकता। ये सारा मौजजात, इसी को नेचरियत कहते थे एक जमाने में जब सर सैयद का ये फिक्र जो है आम होना शुरू हुआ, और इसने फिर और बहुत अंडे बच्चे दिए हैं बहुत से लोगों में। कादियानियों ने भी ये चीजें जो है सर सैयद से अखज की हैं, और इसी तरीके से हमारे यहां के मुनकरीन हदीस जो है गुलाम अहमद परवेज हो या कोई और हो, उन सब के बाबा आदम सर सैयद अहमद खां थे। ये नोट कर लीजिए कि सर सैयद अहमद खां मरहूम, उनकी शख्सियत के दो पहलू थे, एक पहलू बहुत उम्दा था, मुसलमानों के हमदर्द बेही खा, मुसलमानों के लिए उनके खैर खा, उनके लिए बेहतरी सोचने वाले, हिंदुस्तान में मुसलमानों का क्या मामला हो जाएगा अगर उन्होंने जदीद तालीम हासिल न की, अगर वो बिल्कुल जो है आएंगे नहीं न मुलाजमतें मिलेंगी, वो तो सिर्फ सत्ते रह जाएंगे या कसाई बनकर रह जाएंगे और तो कुछ काम उनका होगा नहीं। तो वो एक मुहिब कौम की हैसियत से उनका मामला जो है वो अलहदा है, इस एतबार से वो हमारे बहुत मोहतरम है और बहुत ही काबिल इज्जत इंसान है। लेकिन वो जो मुतकल्लिम और मुफस्सिर बनकर बैठ गए, उसके एतबार से उनसे बहुत बड़ी बड़ी गलतियां हुई हैं। जिन्नात का उन्होंने इनकार कर दिया, वो तो चूंकि इनविजिबल है, नजर नहीं आते जिन्नात, ये जिनसे मुराद दर हकीकत ये जो कह दिया है कि जिन आग से पैदा किए गए, ये इस्तेआरा है, मुहावरा है। आप किसी शख्स को कहते हैं कि वो गुस्से में आग बगूला हो गया,
तो वह आग तो नहीं हो जाता, इंसान ही रहता है, लेकिन मुश्ताइल मिजाज इंसान को जिन कह दिया गया, जो कि गुस्से में एकदम आ जाए, एकदम भड़क उठे, जैसे आग भड़क उठती है, ऐसे वो जिन्नात। अब ये उनकी तावील है। फरिश्तों का इनकार कर दिया, क्योंकि फरिश्ते नजर नहीं आते, फरिश्ते नहीं है, ये सब फोर्सेज ऑफ द नेचर है, इसके सिवा कुछ नहीं है। फोर्सेज ऑफ द ग्रेविटी, ग्रेविटी एक फोर्स ऑफ द नेचर है, उसको एक फरिश्ता करार दे दिया। ये सारी चीजें कहां से पैदा हुई हैं? अगरचे आज वो मेटेरियलिज्म खत्म हो चुका है फिजिक्स की दुनिया से भी, जब से कि दूसरा दौर आया है, आइंस्टाइन का दौर आया, रिलेटिविटी का दौर आया, उस वक्त से ये सारा मामला जो है बदल कर रह गया है। अब वो नहीं है सूरत, अब तो मैटर जो है, पहले जब हम पढ़ते थे तो मैटर वॉज इनडिस्ट्रक्टिबल, मैटर खत्म हो ही नहीं सकता, और अब हमें मालूम है मैटर एनर्जी के अंदर तब्दील हो जाता है, मैटर का वजूद खत्म हो जाता है, तहलील हो जाता है, वो एनर्जी बन गई। पहले ये एनर्जी और मैटर ये अलहदा कैटेगरीज थी साइंस की, आज ये एक ही है, इंटरकन्वर्टिबल है। तो इस एतबार से वो जो न्यूटोनियन दौर था फिजिक्स का, उसके जो असरात थे हमारे मुफस्सरीन पर, हमारे उलमा पर, उसमें मौजजात के इनकार वाली बात भी आई है। इसी मादे की सलाहियतों पर एतमाद और तवक्कुल करना, से मादा परस्ती, अमली शिर्क की एक खफी शिर्क की शक्ल पैदा होती है, कि हमारा जो है अपनी जहानत, अपनी फितानत, अपने इल्म और इन चीजों पर और मादी असबाबों वसाइल के ऊपर एतमाद और जोम हो जाना, यह काम मैं कल जरूर कर दूंगा, क्यों, मुझे मालूम है मेरे पास सारे वसाइल और जराए मौजूद हैं, कल सुबह मुझे जरूर जाना है, मुझे इस्लामाबाद जाना है, और जाहिर बात है कि मैंने सारी तैयारी कर ली है, गाड़ी की जो है वो सर्विस करवा ली है, उसमें पेट्रोल का जो टैंक है वो फुल करा लिया है, सब कुछ हो गया है, तो अब कोई रुकावट नहीं है, सुबह उठूंगा चल दूंगा, क्योंकि मादे पर पूरा एतमाद है, मादी वसाइल और असबाब पर पूरा एतमाद है, पूरा तवक्कुल है कि ये सारी चीजें जो है मौजूद है, तो जाहिर बात है कि फिर मेरे जाने में क्या रुकावट आए। लेकिन इसी बात को कुरान मजीद में सख्ती से रोक दिया गया, वला तकूलन लिशैइन फाइलुन ज़ालिका गदन इल्ला इंशा अल्लाह, हरगिज कभी यह न कहना कि यह काम मैं कल जरूर कर दूंगा, मगर इस इस्तिस्ना के साथ, अगर अल्लाह ने चाह, चाहे सारे वसाइल हैं, सारे असबाब हैं, सब कुछ मौजूद है, लेकिन इस काम के होने का दारो मदार अल्लाह के इज्न पर है। इसीलिए ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, इसी सूरह काफ के अंदर जहां यह आयत आई है, वला तकूलन लिशैइन इन्नी फाइलुन ज़ालिका गदन इल्ला इंशाअल्लाह, वहीं पर यह भी आया है, दो अशखास का जो है वहां पर मुकालमा आया है पांचवें रुकू में, उनमें से एक माल मस्त था, एक खुदा मस्त था, खुदा मस्त दरवेश और एक माल मस्त सरमायादार, उन दोनों का मुकालमा आया, तफसील में जाने का मौका नहीं है। उसमें यह है कि उस शख्स के दो बाग थे बड़े उमदा, उसने सारा बंदोबस्त किया हुआ था, इरीगेशन का पूरा निजाम था, उन्होंने कहा यह मेरा बाग कैसे खत्म हो सकता है, माजुन तबीद हाज ही अबादा, क्या तुम मुझसे कह रहे हो कि अल्लाह का शुक्र अदा करो, अल्लाह का हक अदा किया करो, देखो ये चीजें अल्लाह ने तुम्हें दी हैं, ऐसा ना हो कि अल्लाह छीन ले, ये माजुन तबीद हाज ही अबादा, ये तो मां मैं नहीं समझता कि ये जो मेरा बाग है कभी उजड़ भी सकता है, कभी बर्बाद भी हो सकता है, मैंने सारे असबाब इसके लिए तैयार कर रखे। इसके जवाब में फिर कहा था उसने, खाल लहू साहिब हुआ हुआ युहावर हूं, अकफर तबिल नजी खलक मिन तुराबिन सुम्मा मिन नुतफतिन सुम्मा सव्वा का रजोला लाकिन हु अल्लाह रब्बी वला उश्रिकु बिरब्बी अहदा वलौला इज़ दखलता जन्नतक कुलता माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, क्यों ना ऐसा हुआ कि तुम अपने बाग में जब दाखिल हुए, तुम्हें बाग का मंजर बड़ा अच्छा लगा, बहुत उमदा लगा, बाग जो है फलों से लदा हुआ है, दरख्त जो है फलों से लदे हुए हैं, बाग में बहार है, तो तुम कहते माशा अल्लाह ये सब कुछ अल्लाह की मशीयत से है, अल्लाह की कुदरत से है, अल्लाह के करम से है, अल्लाह के फजल से है, अल्लाह की देन से है, ला कुव्वता बिल्ला इल्ला बिल्ला, अल्लाह के बगैर कोई ताकत नहीं, किसी शय में कोई तासीर नहीं। चुनांचे यही बात शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने जो अपने बच्चे को वसीयतें की थी, जैसे कि हमने पिछले दर्स में हजरत लुकमान की नसीहतें जो उन्होंने अपने बेटे को की थी वो पढ़ी है, तो वसाया जो है शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह की, उनमें एक लफ्ज एक जुमला ये भी है कि मेरे बच्चे इस हकीकत को ज़हन नशीन कर ले, ला फाइला फिल हकीकत वला मुअस्सिरा इल्लल्लाह,
हकीकत में कोई मुअस्सिर कोई फाइल अल्लाह के सिवा है ही नहीं। तासीर किसी शय में नहीं होगी अगर अल्लाह नहीं चाहेगा। यहां तक आता है कि हर लुक्मा जो तुम्हारे हलक से नीचे उतरता है अल्लाह से इज्न का तालिब होता है कि मैं इस शख्स के हक में गिजा का काम दूं या जहर बनकर लड़ जाऊं इसे। यह अल्लाह ताला के इज्न के बगैर नहीं होता। इस कायनात का पूरा निजाम उसके चलाए चल रहा है। वही है दर हकीकत युदब्बिरुल अम्र मिन अस्समा इला अल-अर्ज। वो तदबीर अमर कर रहा है, अपनी कायनात को चला रहा है। वो किसी शय के पास कोई वस्फ कोई तासीर कोई कुव्वत ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, कोई ताकत नहीं है किसी के पास। और कोई जो है न भलाई की न बुराई की न नफा पहुंचाने की न नुकसान पहुंचाने की कोई ताकत किसी के पास नहीं है मगर अल्लाह के करने से। अल्लाह के वमा तशाउना इल्ला यशा अल्लाह, तुम्हारे चाहे कुछ नहीं हो सकता जब तक कि अल्लाह ना चाहे। तुम लाख चाहो, तुम्हारे लाख लाख जो है वो मंसूबे हो, तुमने पूरा उसके लिए एहतमाम भी किया हो, लेकिन यह है कि जब तक कि अल्लाह ताला का इज्न नहीं होगा वो नहीं हो सकता। ये समझ लीजिए कि मादा परस्ती इस दौर का बहुत बड़ा शिर्क है। मैंने इब्तदा में अर्ज किया था कि ये शिर्क जो है हर दौर में नए भेष में आता है, नई शक्ल में आता है। असल जुर्म जो है हमेशा से, असल गुनाह वो तो है, उसकी जड़ बुनियाद शिर्क है, लेकिन शिर्क ने हर दौर में शक्लें बदली हैं, सूरतें तब्दील की हैं। और इसकी सलाहियत होनी चाहिए कि आप अपने दौर के शिर्क को पहचान सकें। वरना यह हो सकता है कि आप पिछले दौर के हमारे उलमा ने अपने अपने जमाने में शिर्क की हकीकतों को बयान कर दिया खोलकर, अब हम उन तमाम चीजों से तो बच गए हैं कि जो चीजें हमारे असलाफ ने बयान कर दी कि ये भी शिर्क है ये भी शिर्क है ये भी शिर्क है, लेकिन जो हमारे दौर में नया शिर्क ईजाद हो गया है उसका हमें होश ही नहीं, उसकी हमें खबर ही नहीं। तो इस दौर में मादा परस्ती मैटर को खुदा बना लिया गया है। प्रॉपर्टीज ऑफ द मैटर आर परमानेंट इम्यूटेबल और मैटर इज इनडिस्ट्रिक्टेबल। ये अल हई है, इसकी हयात गोया के दायमी है दवामी है हमेशा हमेशा रहने वाली है। वो सारी सिफात जो है बारी तआला की वो हमने दर हकीकत मैटर को बदियत कर दी। तो बस मैं इस कदर अर्ज करना चाहता था ये जो शिर्क सिफात के बारे में। अब आइए तीसरा और अमली शिर्क जो है, जो मैंने शुरू में आपको बताया था कि शिर्क की तकसीमें किस किस एतबार से होती है। शिर्क खफी शिर्क जली एक तकसीम ये हो गई। एक शिर्क वो है जो साफ नजर आ रहा है, एक शिर्क वो है कि जो नजर नहीं आ रहा। शिर्क खफी शिर्क जली, एक है शिर्क फिल अकीदा, एक है शिर्क फिल अमल, अमल में शिर्क और अकीदे में शिर्क, और फिर ये है कि शिर्क फिस जात शिर्क फिस सिफात और शिर्क फिल हुकूक। तो हमने शिर्क फिस जात के बारे में गुफ्तगू की, शिर्क फिस सिफात के बारे में की, अब शिर्क फिल हुकूक। अल्लाह ताला का हक क्या है? वैसे तो ये कि आप गिनने बैठेंगे नमाज पढ़ो रोजा रखो अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह का हक है, ये हुकूक अल्लाह में से है। अपने माल में से जकात अदा करो, ये अल्लाह ताला का हक है, उसको अदा करो। तो यूं तो बहुत से अल्लाह की राह में जिहाद करो, अल्लाह के कलमे की सरबुलंदी के लिए जिद्दोजहद करो, मेहनत करो, कोशिशें करो, जान खपाओ, माल सर्फ करो, अनफिकू फी सबीलिल्लाह जाहिदू फी सबीलिल्लाह, ये सारे क्या है अल्लाह के हुकूक है। लेकिन ये कि जैसे एक कहावत होती है कि हाथी के पांव में सबके पांव, एक लफ्ज इबादत कवर करता है तमाम हुकूक। इसलिए कि कुरान मजीद ये कहता है सूरह ज़ारियात में, यह आयत आपने सुनी होगी बारहा, वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, मैंने जिन्नों और इंसानों को पैदा ही सिर्फ इसलिए किया है कि मेरी इबादत करें। सूरह हूद के शुरू में आता है अलिफ लाम रा किताबुन उहकिमत आयातुहु सुम्मा फुस्सलत मिन लदुन हकीमिन खबीर अल्लाह ताबुदू इल्लल्लाह इन्ननी लकुम मिन्हु नज़ीरुन व बशीर। देखो ये किताब ऐसी है जो पहले बहुत मजबूत की गई है, इसकी आयात बड़ी गाढ़ी बहुत मजबूत, फिर उनकी तफसील बयान की गई है उस हस्ती की तरफ से कि जो हकीम और खबीर है। और ये क्या पैगाम लेकर आई है? अल्लाह ताबुदू इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा किसी और की बंदगी न करो, किसी और की इबादत किसी और की परस्तिश न हो। इन्ननी मिन लकुम मिन्हु नज़ीरुन व बशीर, यकीनन मैं अल्लाह की तरफ से तुम्हारी जानिब बशीर भी हूं और नजीर भी हूं।
اور سورہ کہف کے آخر میں بڑی پیاری آیت آئی، قل انما انا بشر مثلکم، یہ حصہ تو ہم پہلے پڑھ چکے ہیں شرک فی الذات کے ضمن میں، قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی انما الہکم الہ واحد، اے نبی کہہ دیجئے ان سے کہ دیکھو میں بھی تمہاری طرح کا ایک بشر ہوں، ہاں مجھ پر وحی ہوتی ہے، تم پر وحی نہیں آئی ہے، مجھ پر وحی آئی ہے، اور اس وحی کا مقتضی نقطہ کیا ہے، تمہارا الہ ایک ہی ہے، الہ واحد. اب آگے پڑھیے، فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، تو جو کوئی بھی تم میں سے امیدوار ہے اپنے پروردگار سے ملاقات کا، اسے خیال ہے کہ جانا ہے ایک روز اللہ تعالیٰ کے حضور میں حاضری دینی ہے، حساب کتاب ہوگا، اس کے سامنے کھڑے ہونا ہوگا، اما من خاف مقام ربہ ونہى النفس عن الہوى، تو اسے کام دو کرنے چاہیے، عمل کرے اچھے اور اپنے رب کی عبادت میں شرک نہ کرے، اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے. یہ شرک فی العبادت جو ہے، یوں سمجھیے کہ یہ شرک فی الحقوق کی جامع ترین تعبیر ہو جائے گی، اگر عبادت میں سے شرک نکل جائے تو گویا کہ اللہ تعالیٰ کے حقوق جملہ پورے کے پورے صحیح صحیح ادا ہو جائے. اب یہ عبادت کیا ہے؟ عبادت کا دیکھ کر جو ایک تو ہمارے ذہنوں میں تصور جو ہے، ہمارا جو زوال کا عرصہ ہے، کئی صدیاں بیت گئیں، کوئی غیروں کے غلام رہے، کوئی اپنوں کے غلام رہے، شہنشاہیت کا دور رہا، مسلمانوں کی شہنشاہیت، اور پھر یہ کہ غیروں کی کلونیل دور آ گیا، ہوتے ہوتے عبادت کا تصور سکڑ کر رہ گیا، نماز، روزہ، حج، زکات، یہ عبادات ہیں، اللہ اللہ خیر سلام. حالانکہ عبادت کا مطلب کیا ہے؟ عبد سے بنا ہے، غلام، غلام جو ہمہ تن مطیع ہوتا ہے اپنے آقا کا، ہمہ تن، ہمہ وقت، ہر وقت اسے حکم ماننا ہے. وہ امپلائر امپلائی ریلیشن شپ نہیں ہوتا کہ آٹھ گھنٹے کی ڈیوٹی ہے صاحب، اس کے بعد میں جا رہا ہوں، السلام علیکم، میرا کام ختم ہو گیا، نہیں. یا آپ نے کسی کو رکھا تھا، اینٹیں ڈھو رہا ہے یا کچھ اور مزدور ہے، شام کو وہ فارغ ہے، اس کے بعد وہ بھی آزاد ہے اور آپ بھی آزاد ہیں، آپ کا بھی ایک ہی ووٹ ہے، اس کا بھی ایک ہی ووٹ ہے، آپ اس ملک کے جو ہے شہری ہونے کے ناطے سے ایک دوسرے کے ساتھ برابر ہیں، آپ کو کوئی اونچا رتبہ حاصل نہیں. لیکن غلام اور آقا کا تو زمین و آسمان کا فرق، وہ مملوک ہے اور وہ مالک ہے، وہ مالک جو ہے جب چاہے اور جو چاہے حکم دے. اس غلام کا کام یہ ہے کہ مانے، رات کو حکم دیے، دن میں حکم دے. اور اسی طریقے سے اگر وہ آقا جو ہے کوئی کوٹھڑی دے دے کہ اس میں تم سو جایا کرو رات کو، تو وہ کوٹھڑی کا مالک تو نہیں بن جاتا، کوٹھڑی ملکیت تو رہتی ہے آقا کی، ہاں استعمال میں ہے، متاع الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی کے برتنے کا سامان ہے بس، باقی یہ کہ ملکیت جو ہے وہ تو آقا کی. اس تصور میں اللہ کی بندگی، اور بہت خوبصورتی کے ساتھ ادا کیا شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے، زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، یہ تو ہمیں زندگی ملی ہی عبادت کے لیے، لیکن یہ جو میں نے ہمہ وقت ہمہ تن اطاعت اللہ کی عبادت کا تقاضا بیان کیا ہے، یہ بھی ابھی مکمل نہیں ہے. اس میں ایک ایلیمنٹ کا اضافہ ہوگا تب یہ عبادت کا تصور مکمل ہوگا، اور وہ ایلیمنٹ یہ ہے، اطاعت مجبوری کے تحت بھی ہوتی ہے. ہم انگریزوں کی اطاعت کرتے تھے، مجبور تھے، کیا کریں، انہوں نے ہمیں فتح کر لیا، بزور شمشیر فتح کیا ہندوستان کو، اب ہم مجبور ہیں اس کا حکم ماننے کے اوپر. تو جبری جو اطاعت ہے وہ عبادت نہیں کہلائے گی، عبادت کے لیے ہوگی کہ وہ اطاعت محبت کے جذبے سے سرشار ہو کر کی جا رہی ہے، اللہ کی محبت کے جذبے سے سرشار ہو کر ہما تن، ہما وقت، ہما وجوہ اطاعت. اب یہ دونوں چیزیں جو ہیں عبادت کے دو جز ہو گئے، ایک جز اطاعت، اطاعت کلی، ہما وقت، ہما تن، ہما وجوہ، اور ایک محبت، اور محبت بھی شدید ترین، والذین آمنوا اشد حبا للہ، جو لوگ کے ایمان والے ہیں حقیقت میں ان کی تو شدید ترین محبت اللہ سے ہوتی ہے. ان دونوں میں کیا رشتہ ہے، کیا تعلق ہے، کیا ریشیو پروپورشن ہے، اس کی خوبصورت ترین مثال یہ ہے کہ ایک ہمارا جسم ہے، یہ نظر آ رہا ہے، ڈھائی من کا یہ جسہ ہے، یہ سب کچھ جو ہے سامنے ہے، ظاہر ہے، لیکن ایک اس کی جان ہے، وہ نظر نہیں آتی. اس جسم میں وہ جان نہ ہو تو یہ جسم
गल जाएगा, सड़ जाएगा, जल्द अज जल्द इसको कब्र में उतारना जरूरी हो जाएगा। वो जान नजर आने वाली शय नहीं है, लेकिन इस जिन जिस्म का सारा वजूद उस जान के ऊपर मुनहसिर है। वो जान है तो ये सब कुछ है, और जान निकल गई तो ये क्या है? वो तो फिर एक मनासिर है जो मुंतशिर हो जाएंगे, थोड़ा वक्त लगेगा, उसके बाद सबके सब तहलील होकर खत्म हो जाएंगे, या जो हशरात और नर्द आकर खा पी जाएंगे इसको। इसी तरीके से समझ लीजिए कि इबादत का जो जसद जाहिरी है वो है इताअत। इताअत जब इंसान करता है तो नजर आ जाता है। आपने अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक नमाज पढ़ी, नजर आ गया आपने नमाज पढ़ी है। आपने अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक रोजा रखा है, सबको मालूम हो गया कि इन्होंने रोजा रखा है। इताअत नजर आती है, लेकिन इस मोहब्बत का मामला क्या है वो नजर नहीं आती, वो अंदर की शय है। लेकिन अगर वो मोहब्बत नहीं है तो ये जसद है ऐसे जसद के माने जिसमें जान नहीं है। इताअत जो है इबादत तब बनेगी जबकि इसके अंदर मोहब्बत की शीरीनी, मोहब्बत की हलावत शामिल हो जाए। अल्लाह ताला की मोहब्बत जो है वो इसके अंदर रवा हो, जारी और सारी हो, सरायत कर जाए पूरे वजूद के अंदर, तब वो इबादत बनेगी। इसको बहुत खूबसूरती के साथ इमाम इब्न तैमिया के शागिर्द रशीद हाफिज इब्न कय्यम ने बयान किया है कि अल इबादत तजमाउ असलैन, इबादत दो चीजों को, दो बुनियादी चीजों को जमा करने से वजूद में आती है। वो दो चीजें क्या है? गायत अल हुब मा गायत जुल्ले वल खुजूर, हद दर्जे की मोहब्बत अल्लाह के साथ, हद दर्जे की मोहब्बत, और हद दर्जे में अल्लाह के सामने अपने आप को झुका देना, बिछा देना, अपने इज्ज और तजल्लुल, आजजी, इताअत, इताअत गुजारी, इताअत शारी, इसमें भी इंतहा को पहुंच जाना। ये दो चीजें जब जमा होती हैं, अल इबादत तजमाउ असलैन, गायत अल हुब मा गायत जुल्ले वल खुजूर, तब जाकर इबादत मुकम्मल होती है। तो हमें तौहीद फिल इबादत समझनी है, और बड़ा अहम मौजू है इबादत। इबादत में तौहीद के मानी क्या है, और उसी से बात वाजे हो जाएगी कि शिर्क फिल इबादत क्या है। लेकिन अभी तीन पहलू और इबादत के नोट कर लीजिए ताकि आपके पास हो कि पांच एतबारात से हमें तौहीद फिल इबादत या शिर्क फिल इबादत को समझना है। पहली बात यह कि तौहीद फिल इताअत वर्सेस शिर्क फिल इताअत। एक तरफ तौहीद फिल इताअत क्या है, उसके तकाजे क्या हैं, और बरक्स उसके शिर्क फिल इताअत क्या है। तौहीद फिल मोहब्बत, उसका तकाजा क्या है। शिर्क फिल मोहब्बत, उसका तकाजा क्या है, उसका मफहूम क्या है। इसके अलावा कुछ मरासिम उबूदियत होते हैं, अल्लाह के सामने अपनी आजजी का इजहार, हाथ बांध कर खड़ा हो जाना, रुकू करना, सजदा करना, जैसे सजदा किया जाता है दरख्तों को, बुतों को, ये सब क्या है? ये अपने इजहार इज्ज व तजल्लुल जो है वो उस हस्ती के सामने के जिसको वो माबूद समझ रहे हैं, तो ये गोया के मरासिम उबूदियत कहलाएंगे। और नंबर चार, दुआ के बारे में कहा गया है, अद्दुआओ मुखुल इबादा, अद्दुआओ होल इबादा। अब इसमें हमें देखना होगा कि तौहीद फिर दुआ से मुराद क्या है और शिर्क फिर दुआ क्या है। और आखिरी चीज, इबादत के अल्लाह की जनाब में कबूल होने की शर्त लाजिम है इखलास, और इखलास की जिद है रिया और सुमा। कोई काम करना इबादत का, नेकी का, लोगों को दिखाने के लिए, अपने तकवा की धौंस जमाने के लिए, ये गोया के शिर्क की फिर वो बदतरीन सूरत हो जाएगी जिसमें इखलास की नफी हो जाती है। इन पांच उनवानात के तहत इंशाअल्लाह अगली नशस्त में